दोस्तों नमस्कार, कैसे हैं आप सब। जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया था कि अपन पशुपालक बनना चाहते हैं या पशु पालन करके डेयरी व्यवसाय करना चाहते हैं तो उसका कई स्वरूप होता है। तो मैं आज जिसकी बात करूंगा वो है अपन एक गाय से कैसे अपन डेयरी का व्यवसाय शुरू करें। तो एक गाय या एक भैंस, तो अगर एक गाय लेना है अपने को तो गाय, क्योंकि गाय सस्ती होती है और दूध भी ज़्यादा होता है उसका और लंबे समय तक दूध देती है वो। और भैंस जो है महंगी आती है और उसका दूध भी कम होता है और दूध भी कम समय तक देती है। पर गाय में थोड़ा सा अपने को केयर ज़्यादा करना पड़ता है उसको। तो एक गाय से अपन अपना व्यवसाय कैसे शुरू करें ये मैं आपको बता रहा हूँ। एक गाय हमको जो है कम से कम 15 से 16 लीटर वाली जो है 40 से 50 हज़ार के आसपास की मिल जाएगी। और उसको लेने के बाद अपन उसमें रोज का जो खर्चा होता है उसके पीछे खिलाने पिलाने में वो लगभग 150 रुपया प्रतिदिन आपका खर्चा आएगा। तो अगर वो 15 लीटर देती है मान लो, तो एक दिन का जो उसका आमदनी होगा वो 450 रुपये। अगर अपन 30 रुपये मानते हैं, मिनिमम जो रेट अपन 30 रुपये है। वैसे तो मार्केट में 45 रुपये तक बिकता है दूध, गाय का दूध, वो प्योर दूध जो होता है। तो इस हिसाब से एक महीने का जो अपना आवक होगा वो 13,500 रुपये है और कुल एक माह का खर्चा होगा करीब 4,500 रुपये। इस प्रकार जो है अपने को 9,000 का बचत होगा। 1,000 और अपन खर्चा इधर उधर का मान लेते हैं तो 8,000 रुपये महीना अपना बचत चालू हो जाएगा। और इसके लिए अपने कोई ज़्यादा विशेष बड़ी जगह की आवश्यकता भी नहीं है और छोटी सी जगह में अपन उसको चालू कर सकते हैं। एक गाय के लिए कोई विशेष जगह की जरूरत नहीं है। तो इस प्रकार अगर आप 4 महीना 5 महीना आपका 8,000 की जो बचत आती है तो उस पर 40,000 हो जाता है आपका 5 महीने में। तो 5वें महीने में आप जो है एक गाय और ले सकते हो। तो इस प्रकार आपका जो है 5वें महीने से आमदनी डबल होनी चालू हो जाएगी। तो आप एक गाय से महीना 8,000 रुपये आप कमा सकते हो। नमस्कार।